पीटी कवर एवं खुला सरलान एवं देखुन ऑयल भी केते खराब है पीटी कवर नहीं खुलले ऑयल रही जासी से पीटी कवर खुलवाटा जरूरी है हाइड्रोलिक ऑयल चेंज कले देखुन एवं सफा करी अठा लगे दिहलान वीडियो के टिके स्पीड कर दिया है लंबा नहीं है वीडियो बोलिक बहुत आराम से लग जासी पीटी कवर लगीगला 18 नंबर बोल्ट इटा फ्रंट कैमरा रे शूटिंग कराई बोली हेती उल्टा दिसी एवं हिच कवर भी लगी जासी आराम से स्क्रीन फिल्टर लगा हुई स्क्रीन फिल्टर जेनटा सिगरेट फिल्टर बोला है तार कैप और 13 नंबर बोल्ट दुईटा लगवा तेरह नंबर बोल्ट दुईटा लगला टाइट कर दिया हुआ बोल के देखो हाइड्रोलिक फिल्टर भी नुआटा लगी ऑयल चेंज कले हाइड्रोलिक फिल्टर नुआटा चेंज करवाटा जरूरी है ऑयल भरा हुआ ऑयल भरा हो HP 68 ऑयल इटा हाइड्रोलिक ऑयल मैं सब प्रत्येक जंडियर HP 68 हाइड्रोलिक ऑयल यूज करसी सब रेडी हो सारान हमें गाड़ी स्टार्ट मारमा है सब रेडी हो सारान देखो हिच प्लेट भी हिच कवर भी सब लगी सारान स्टार्ट मारमा गाड़ी और हाइड्रोलिक चेक करवा स्टार्ट है गाड़ी एवं हाइड्रोलिक चेक करमा देखो केते आराम से उठवा बिना एक्सीडेंट रे हाइड्रोलिक उठवा देखो आराम से पूरा बिना एक्सीडेंट रे उठुची आगुरी तमें टोटाली नहीं उठुते ऑयल मैला लगी कंट्रोल वाले भी जाम थिला आगुरी तो साफ करी दिया है वीडियो।